सब कुछ कितना खूबसूरत लग रहा है, जैसे रात ने अपनी स्याही से सड़क पर एक नरम चादर बिछा दी हो। ठंडी हवा भी धीरे से कहानियाँ सुना रही है और सड़कों पर बिखरी ये रोशनियाँ चुपचाप सुन रही है, जैसे सब कुछ एक अजीब सी शांति में ढल गया हो, जैसे वक्त ने एक पल के लिए सांस लेना छोड़ दिया हो। ये चांद भी कितना खूबसूरत लग रहा है ना, पर कभी सोचा है ये खूबसूरत चांद भी कभी धुंधला पड़ सकता है, या फिर ये सिर्फ मेरे अंदर ही है जो मैं महसूस कर रही हूँ। हेलो मम्मा, ए म निक्लेँ त। ल ल ल म ज्याकेट लगाउनु ल ल ल ल। क्या वो सिर्फ एक वहम है या फिर सच में कुछ है? अगर सच में कुछ है तो क्या है? लेकिन हर खूबसूरती के पर्दे के पीछे एक कहानी छुपा हुआ होता है। शायद सुकून के इस पर्दे के पीछे भी एक शोर छुपा हुआ हो, एक बेचैनी जो रात के साए में लपेट दी गई है, एक राज जो अंधेरों के साथ मिलकर छुपना चाहता है, मगर अंधेरे हमेशा सिर्फ छुपाते नहीं, कभी कभी दिखाते भी हैं।
Mama? Mau निकले तो फिर हाँ mau jacket long lah ये क्या था? कौन था? क्या वो मैं ही थी? अगर मैं नहीं थी तो फिर वो कौन थी? एक सपना? एक ख्वाब? एक वहम? या फिर एक सच जो मैंने कभी देखा ही नहीं? या फिर एक राज जो हमेशा मेरे अंदर था पर मैंने कभी महसूस ही नहीं किया? और अगर वो मैं ही थी तो फिर मैं अपने आप से क्या कहना चाहती थी? Action.